أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محسن دفاع اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا تھرڈ یوٹیوب چینل کی ٹو سکسیس. دوستو، اس چینل کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو ایگزام کی تیاری کروا سکوں، جس میں آپ کا مڈ ٹرم بھی شامل ہے اور اس میں آپ کا فائنل ٹرم بھی شامل ہے. دوستو، یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو آپ کے مڈ ٹرم کی تیاری میں ہیلپ فل ہوگی، بلکہ آپ کے جو گرینڈ کوئز آ رہے ہیں ان میں بھی کافی ہیلپ فل ہوں گی. دوستو، اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو 50 ایم سی کیوز سالو کرواؤں گا. نہ صرف سالو کرواؤں گا بلکہ یہ بھی بتاؤں گا کہ اگر آپ کے پیپر میں کوئی بھی ایم سی کیوز آ جاتا ہے تو آپ نے اس کو کیسے سالو کرنا ہے. دوستو، اب آپ کے پیپر میں ضروری نہیں ہے کہ یہی ایم سی کیوز آئیں، بلکہ آپ کے پیپر میں کہیں سے بھی ایم سی کیوز آ سکتا ہے. تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ انشاءاللہ تعالی اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ کوئی سا بھی ایم سی کیوز آ جائے تو آپ اس کو بڑی آسانی کے ساتھ سالو کر سکیں. دوستو، جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو، ہر آنے والا لیکچر آپ لوگوں تک سب سے پہلے پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں. تو چلیے دوستو، ہم آج کی اپنی ویڈیو شروع کرتے ہیں جو کہ انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹنگ کے حوالے سے ہے، جس کا نیا سلیبس آ چکا ہے اور یہ ویڈیو میں نے نئے سلیبس کے حوالے سے ہی بنائی ہے اور اس کا آج پارٹ 1 ہے. دوستو، سکرین کے اوپر آپ لوگوں کو پہلا کوشچن نظر آ رہا ہے، وچ از ناٹ اے سرچ انجن. اس میں گوگل ہے، اس میں یاہو ہے، اس میں وکیپیڈیا ہے اور جی میل ہے. دوستو، ہمارے پاس موسٹ پاپولر جو سرچ انجن ہے جو ہم یوز کرتے ہیں ٹو سرچ دا ڈیٹا آن دا انٹرنیٹ، وہ ہمارے پاس ایک سب سے بڑا جو سرچ انجن ہے وہ گوگل ہے. اس کے بعد یاہو کا بھی اپنا سرچ انجن ہے جو گوگل نے اب پرچیز کر لیا ہے. اس کے بعد دا سیکنڈ سورس فار سرچنگ دا انفارمیشن آن انٹرنیٹ، دیٹ از وکیپیڈیا. وکیپیڈیا پہ بھی آپ کے پاس بہت ساری انفارمیشن اویلیبل ہے اور اس کو بھی ہم ایز اے سرچ انجن یوز کرتے ہیں. دوستو، اس میں اب جو جی میل ہے یہ ہمیں ای میل کی فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے، تو دیٹس وائی دا ڈی آپشن از دی کریکٹ آپشن فار دس کوشچن نمبر 1. تو لاسٹ والی آپشن جو ہے وہ ہمارے اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی، کوشچن نمبر 2، ہاؤ مینی ٹائپس آف لرننگ ہیو، کہ لرننگ کی کتنے ٹائپس ہوتی ہیں، 1, 2, 3 اینڈ 4. تو دوستو، ہمارے پاس لرننگ کی دو ٹائپس ہیں، ایک ڈیپتھ فرسٹ لرننگ ہے اور دوسری ہمارے پاس بریتھ فرسٹ لرننگ ہے. اب ڈیپتھ فرسٹ لرننگ کے اندر ہم کیا کرتے ہیں، لرن دا ٹاپک ورٹیکلی، موو ڈیپتھ ان لرننگ، کہ ہم سب سے پہلے جو ہے ٹاپکس کو لرن کرتے ہیں اینڈ آفٹر دیٹ وی ہیو موو ٹو دی ڈیٹیل آف دیز ٹاپک. ہم ان کی ڈیٹیل میں چلے جاتے ہیں، ان کی ڈیپتھ میں چلے جاتے ہیں اور نارملی یہ ورٹیکل ہوتا ہے. اس کے بعد دا سیکنڈ ون از دا بریتھ فرسٹ لرننگ. ان دس ٹائپ آف لرننگ وی ہیو لرن دا ٹاپک ہوریزنٹلی، کہ ہم نہ صرف ٹاپک کو لرن کرتے ہیں، الانگ ود دیٹ وی ہیو آلسو لرن اباؤٹ دی ڈیٹیل آف دا ٹاپک، ہم اس کی ڈیٹیل بھی لرن کرتے ہیں. تو اس کو ہم جو ہے بریتھ فرسٹ لرننگ کہیں گے. تو وی ہیو ٹو ٹائپس آف لرننگ، تو سیکنڈ آپشن جو ہے وہ ہمارے اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی، کوشچن نمبر 3، وچ آف دا فالوئنگ کانسیپٹ ٹیلز دا یوزر دیٹ اویلیبل میموری از لیس دین دا ریکوائرڈ میموری. اس میں فرسٹ آپشن جو ہے وہ کرنل کی ہے، بی آپشن جو ہے وہ پیجنگ کی ہے، اور سی آپشن جو ہے وہ ڈیوائس ڈرائیور کی ہے، اور آخری آپشن جو ہے وہ فائل مینیجر کی ہے. تو ہم یہ کچھ ٹرمینالوجیز پہلے دیکھ لیتے ہیں. یہ آپ کو کوئی بھی ایم سی کیو آ جائے، ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پیپر میں یہی آنا ہے، تو ان میں آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. اس میں پیجنگ ہے، وین اویلیبل میموری از لیس دین دا ریکوائرڈ میموری دیٹ از نون ایز دا پیجنگ. دا سیکنڈ کانسیپٹ ان دس ریگارڈ از دا ڈیوائس ڈرائیور. ڈیوائس ڈرائیور آر یوزڈ ان دا سی پی یو ایز ٹو کمیونیکیٹ ود دا کنٹرولر یا ٹو پرفارم اے اسپیسیفک ریکویسٹ. جیسے ہم کنٹرول اور پی کا بٹن اکٹھے پریس کرتے ہیں تو اٹ ول پرفارم اے اسپیسیفک ریکویسٹ ٹو پرنٹ دا ڈاکیومنٹ،
कि ये आपके डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए यूज किया जाता है. एंड द थर्ड कॉन्सेप्ट इज द फाइल मैनेजर. फाइल मैनेजर विल मैनेज अवर फाइल्स इनटू द फोल्डर. फाइल मैनेजर विल आल्सो हेल्प टू स्टोर अवर फाइल्स इनटू द मैस स्टोरेज. इसके बाद द लास्ट कॉन्सेप्ट इज द मेमोरी मैनेजमेंट या मेमोरी मैनेजर. कोऑर्डिनेट विद द मेन मेमोरी, टेल्स विच मेमोरी इज फ्री एंड विच मेमोरी इज बिजी. ये हमें ये भी बताता है कि कौन सी मेमोरी जो है वो फ्री है और कौन सी जो है अभी बिजी है. तो इसमें हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि विच ऑफ द फॉलोइंग कॉन्सेप्ट दैट टेल्स द यूजर विच अवेलेबल मेमोरी इज लेस देन द रिक्वायर्ड मेमोरी. तो ये हमारा पेजिंग के अंदर आता है. तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, व्हाट वाज द नेम ऑफ फर्स्ट कंप्यूटर इन द मैकेनिकल जनरेशन, फिल इन द ब्लैंक. बेबेज कंप्यूटर आउटपुट ऑन पेपर, पास्कल कंप्यूटर आउटपुट ऑन गेयर, अबेकस और नन ऑफ द अबव. तो मैकेनिकल जनरेशन कंप्यूटर भी है, एक हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन कंप्यूटर भी है. इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द मैकेनिकल एज, अगर हम मैकेनिकल एज की बात करते हैं तो उसमें अबेकस इज द फर्स्ट मैकेनिकल कंप्यूटर. इसके बाद पास्कल कंप्यूटर आउटपुट ऑन गेयर, बेबेज कंप्यूटर आउटपुट ऑन पेपर. इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर आ गए, इसमें हमारे पास हार्डवर्ड मार्क 1 है, एनिक कंप्यूटर है और डेस्कटॉप कंप्यूटर्स हैं. तो हमारा जो मैकेनिकल जनरेशन के अंदर फर्स्ट कंप्यूटर था दैट वाज अबेकस. तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है. नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 5, ANFINC स्टैंड फॉर अमेरिकन नोटेशन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट, अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंटरलिंक, अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट और ऑल ऑफ द गिवन ऑप्शन. तो ANFINC इंस्टीट्यूट, ये हमारा एब्रीवेशन है अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट. फाउंड इन 1990, ANFINC इज वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन टू कंपोज ऑफ ओवर 1300 मेंबर इंक्लूडिंग ऑल द लार्ज कंप्यूटर कंपनीज दैट क्रिएट स्टैंडर्ड फॉर द कंप्यूटर इंडस्ट्री. ये एक ऐसा इदारा है जो इसके अंदर आपके पास 1300 मेंबर हैं और ये कंप्यूटर इंडस्ट्रीज के लोग हैं और ये स्टैंडर्ड क्रिएट करते हैं कंप्यूटर्स के लिए. तो हमारे पास जो करेक्ट एब्रीवेशन है ANFINC का वो है अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट. तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है. नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 6, 1 KB कंसिस्ट ऑफ फिल इन द ब्लैंक, 1024 GB, 1024 MB, 1024 KB, 1024 bytes. अब हमारे पास जो स्टोरेज कैपेसिटीज हैं उसमें आपको यहां पे एक लिस्ट नजर आ रही है. इन द स्टोरेज कैपेसिटी द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मेमोरी इज द बिट. व्हेन वी आर कंबाइनिंग द 8 बिट्स इट विल मेक अ 1 byte. When we are 1024 byte, it will make a 1 KB. 1024 kilobyte makes a 1 MB. 1024 MBs makes a 1 GB, yani GB. 1024 GB makes a 1 TB, yani TB. 1024 TBs makes a 1 PB, yani PB. 1024 PB makes a 1 EB. 1024 EB make a zettabyte, yani ZB. इसके बाद 1024 ZB make a yuttabyte, yani YB. तो ये आपके पास storage capacities हैं और हमारा जो question है 1 KB consist of, तो ये हमारा जो है 1024 bytes जो हैं वो मिलके हमारा 1 KB बनाती हैं, यानि के 1 KB बनाती हैं. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 है, व्हाट इज द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेसिमल 45 नंबर. के आपके पास जो डेसिमल 45 नंबर है उसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होगी. 100101, 101010 या 101101 या none of the given option. तो दोस्तों
सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि हम डेसिमल से बाइनरी के अंदर कन्वर्ट कैसे करते हैं। इसके लिए हम आप लोगों ने बल्कि मैथ्स अगर पढ़ी है तो उसके अंदर एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा ज़ू अज़ाफ़ी अकल का, तो वो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। हमारे पास जो डेसिमल नंबर है दैट इज 45, इसको हम सबसे स्मॉलेस्ट नंबर के साथ तकसीम करेंगे, यानी 1 के साथ तो नहीं, इसके बाद हम 2 से करते हैं, तो 2 के साथ जब तकसीम करेंगे तो हमारे पास 2 दुनी 4 और 2 दुनी 4 और 1 जो है वो रिमाइंडर बच गया, तो वो हम थर्ड कॉलम के अंदर लिख देंगे। अब जो जवाब आया है इसको हम उस वक्त तक 2 से तकसीम करते जाएंगे जब तक हमारे पास जवाब जो है 1 या 0 नहीं आ जाता, तो फिर हम 2 से तकसीम करेंगे, 2 एकम 2 2 एकम 2, और फिर हमारे पास रिमाइंडर जो है वो 0 बच गया। फिर हम 2 से तकसीम करेंगे, 2 5 10, तो रिमाइंडर हमारे पास 1 बच गया, 2 2 4 रिमाइंडर हमारे पास 1 बच गया, और उसके बाद लास्ट में 2 एकम 2 और रिमाइंडर जो है वो 0 बच गया। अब जब हमारे पास 0 एंड पे 1 एंड पे आ गया, तो यहां पे हम अपनी जो ज़ू अज़ाफ़ी अकल वाली डिवीजन है उसको खत्म कर देंगे। अब हमारे पास ये जो रिमाइंडर्स बच गए हैं इनको हम एक तरतीब से लिखते हैं, यानी लेफ्ट टू राइट लिखेंगे और फिर बॉटम टू टॉप लिखेंगे। तो सबसे पहले जो है हमारे पास 1 आ गया, फिर 0 आ गया, फिर 1 आ गया, फिर 1 आ गया, फिर 0 आ गया, और फिर लास्ट में 1 आ गया। अब ये वाला देखें, ये आंसर हमारे पास सी ऑप्शन के ऊपर अवेलेबल है, तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी हमारे पास फिल इन द ब्लैंक इफ द डेटा कंप्रेशन इन विच द अननेसेसरी डेटा और यूजलेस डेटा इज लॉस्ट। इसमें लॉस है, इसमें लॉसलेस है, और इसमें लॉसी है, और नन ऑफ द अबव है। अब डेटा कंप्रेशन हमारी 2 मेथड्स के जरिए की जाती है, इसमें एक लॉसलेस है और एक लॉसी टेक्निक है, और भी बहुत सारी टेक्निक है वो भी हम अभी पढ़ते हैं, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग आप इतना याद रखें कि 2 मेजर जो है कंप्रेशन की टेक्निक है, एक इसमें लॉसलेस है और दूसरी लॉसी है। अब लॉसलेस के अंदर क्या होता है, नो इन्फॉर्मेशन इज लॉस्ट इन द लॉसलेस कंप्रेशन, इसके अंदर आपकी कोई इंफॉर्मेशन जो है लॉस नहीं होती। इसमें आपकी जिप फाइल हो सकती है, इसमें आपकी एग्जीक्यूटेबल फाइल हो सकती है। ऑन द अदर हैंड इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द लॉसी टेक्निक, इन दिस टेक्निक अननेसेसरी डेटा और अनलेस यूजलेस डेटा इज लॉस्ट। जो इसके अंदर अननेसेसरी डेटा या इंफॉर्मेशन होती है वो आपकी लॉस हो जाती है। इसमें मल्टीमीडिया का डेटा है, इसमें आपका स्ट्रीमिंग मीडिया। इसके बाद हमारे पास कुछ और भी टेक्निक हैं जिसमें आपकी रन लेंथ इनकोडिंग है, जिसके अंदर हम 900 वंस और 300 जीरोस का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद हमारे पास हफमैन इनकोडिंग है, इसमें रिलेटिव इनकोडिंग है और डिक्शनरी इनकोडिंग है। ये सारी टेक्निक हैं हमारे पास डेटा कंप्रेशन की। अब इसमें हमें यह बताया गया कि कौन सी ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हमारा जो अननेसेसरी डेटा है या यूजलेस जो डेटा है वो लॉस्ट हो जाता है, तो वो हमारे पास लॉसी टेक्निक है। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट प्राइमरी कलर, येलो ग्रीन ब्लू और रेड। अब हमारे पास जो कलर है इनके अंदर देखें, इन पोलर पॉपुलर स्कीम द आरजीबी स्कीम इज ईच पार्ट ऑफ ट्रिपलेट रिप्रेजेंट द इंटेंसिटी ऑफ 1 आउट ऑफ 3 प्राइमरी कलर। आरजीबी स्टैंड फॉर रेड, आर और जी स्टैंड फॉर ग्रीन, और बी स्टैंड फॉर ब्लू। द इमेज आर कंप्रेस इन डिफरेंट फॉर्मेट, गिफ फॉर्मेट है, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट और जेपीजी फॉर्मेट है, ज्वाइंट फोटोग्राफ एक्सपर्ट ग्रुप। तो ये हमारे पास पिक्सल कलर के हवाले से इंफॉर्मेशन दी गई है। अब इसके अंदर देखें, हमारे पास रेड भी है, हमारे पास ब्लू भी है और ग्रीन भी है। येलो जो है वो हमारे आरजीबी का हिस्सा नहीं है, यानी रेड ग्रीन ब्लू का हिस्सा नहीं है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा प्राइमरी कलर नहीं है, बल्कि 2 कलर के कॉम्बिनेशन से एक येलो कलर बनाया जाता है। तो फर्स्ट वाली ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 10, विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड इज यूज टू कंप्रेस द ऑडियो एंड वीडियो फाइल। कौन सा मेथड ऐसा यूज किया जाता है जिसके जरिए हम ऑडियो या वीडियो फाइल को जो है कंप्रेस कर सकते हैं। इसमें एमपेग है, MP3 है, MP4 है और ऑल ऑफ द अबव है। अब इसमें हमारे पास देखें, जब हम बात करते हैं कंप्रेशन की ऑडियो और वीडियो की, उसमें हमारे पास डिफरेंट टेक्निक्स यूज की जाती हैं। उसमें एमपेग भी यूज किया जा सकता है, इसमें MP3 भी यूज किया जाता है, MP4 भी यूज किया जाता है। तो इसमें ऑल ऑफ द अबव जो ऑप्शन है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल
ठीक जवाब है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि अगर आपको CS101 पढ़ने में कोई मुश्किल आ रही है तो मेरा एक चैनल है जिसका नाम है 24R7 टीचर्स ऑनलाइन। आप यूट्यूब में जाके टीचर्स ऑनलाइन लिखेंगे तो वहां पे मेरा चैनल आ जाएगा। तो CS101 के मेरे अपने वहां पे लेक्चर अवेलेबल हैं। तो मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश यही है कि अगर आपको ये सब्जेक्ट है और आपको मुश्किल आ रही है पढ़ने में या सीखने में तो आप मेरे लेक्चर से ज़रूर फ़ायदा उठाएं और मेरा चैनल 24R7 टीचर्स ऑनलाइन ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारे पास है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ बिट वाइज ऑपरेटर। इसमें एंड ऑपरेटर है, इसमें और ऑपरेटर है, एक्स और ऑपरेटर है और नन ऑफ दी अबव है। अब हमारे पास डिफरेंट किस्म के ऑपरेटर हैं, उसमें हमारे पास कुछ लॉजिकल ऑपरेटर हैं जिनको हम जो है सम टाइम कॉल बिट वाइज ऑपरेटर, इनको हम बिट वाइज ऑपरेटर भी कहते हैं। इसमें हमारे पास चार किस्म के ऑपरेटर हैं, एक एंड ऑपरेटर है, एक इसमें और ऑपरेटर है, एक इसमें एक्स और ऑपरेटर है और एक इसमें नॉट ऑपरेटर है। तो अब देखें हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है जो बिट वाइज ऑपरेटर ना हो, तो इसलिए नन ऑफ द अबव जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 12, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ सीपीयू आर्किटेक्चर आर, कि एक सीपीयू आर्किटेक्चर के कितने टाइप्स हैं। इसमें 1 है, इसमें 2 है, इसमें 3 है, इसमें 4 है। तो हमारे पास जो सीपीयू आर्किटेक्चर है इसमें हमारे पास 2 किस्म की आर्किटेक्चर टेक्निक्स या टाइप्स हैं। एक RISC है, रिडक्शन इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, एयर एक है CISC कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। अब हमारे पास जो इंटेल का प्रोसेस है या PC है दैट वाज डेवलप बाय CISC कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, और दूसरा जो है वो हमारे पास पावर PC वाज डेवलप बाय RISC यानी रिडक्शन इंस्ट्रक्शन सेट है। तो हमारे पास 2 किस्म के ये मेथडोलॉजीज हैं या कंप्यूटर आर्किटेक्चर हैं। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 13, विच ऑफ द फॉलोइंग कंपोनेंट इज कंसीडर कोर पार्ट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसमें यूजर इंटरफेस है, इसमें कर्नल है और ऑल ऑफ दी अबव है। यहां पे हमें ऑपरेटिंग सिस्टम के हवाले से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देयर आर 2 मेजर कंपोनेंट ऑफ एन ऑपरेटिंग सिस्टम, 2 कंपोनेंट होते हैं, एक यूजर इंटरफेस और दूसरा हमारे पास कर्नल। अब यूजर इंटरफेस क्या है, व्हेन यूजर आर वांट टू कम्युनिकेट आर रेडी टू कम्युनिकेट विद द कंप्यूटर, सो द पाथ फ्रॉम विच द यूजर इज कम्युनिकेटिंग फ्रॉम द PC दैट इज नोन एज द यूजर इंटरफेस, इसको हम यूजर इंटरफेस कहते हैं। इसके बाद कर्नल है, कोर पार्ट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम विच परफॉर्म द बेसिक ऑपरेशन इन द सिस्टम लाइक फाइल मैनेजमेंट है, मेमोरी मैनेजमेंट है, प्रोसेस मैनेजमेंट है, दैट इज पार्ट इज नोन एज द कर्नल, इसको हम कर्नल कहते हैं। तो इसमें जो सी ऑप्शन है कर्नल वाली, ये इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 14 के ऊपर, CPU स्टैंड फॉर फिल इन द ब्लैंक। इसमें सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, इसमें आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, इसमें आपका सेंटर प्री प्रोसेसिंग यूनिट है और ऑल ऑफ द अबव है। तो CPU जो है ये है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इट परफॉर्म डिफरेंट ऑपरेशन लाइक हमारे पास जो है बहुत सारे फंक्शंस हैं जो ये CPU परफॉर्म करता है। इसमें हमारे जो लॉजिकल ऑपरेटर हैं उनको परफॉर्म करता है, हमारी एडिशन सब्ट्रैक्शन या अरिथमेटिक जो ऑपरेटर हैं उनको परफॉर्म करता है। तो ये CPU जो है डिफरेंट, तो इसका जो करेक्ट एब्रीवेशन है वो यही है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद 15 नंबर पे है, इन फिल इन द ब्लैंक ट्रांसमिशन बिट आर ट्रांसमिटेड साइमल्टेनियसली ईच अक्रॉस इट्स ओन वायर। इसमें पैरेलल ट्रांसमिशन है, इसमें आपकी सीरियल ट्रांसमिशन है, एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन है और सिंक्रोनस ट्रांसमिशन है। दोस्तों हमारे पास 2 किस्म की ही ट्रांसमिशन है, एक हमारे पास पैरेलल ट्रांसमिशन है, एक हमारे पास सीरियल ट्रांसमिशन है। इन द पैरेलल ट्रांसमिशन वी आर ग्रुपिंग द नंबर ऑफ बिट्स एन नंबर ऑफ बिट्स एंड सेंड दीज बिट्स वन बाय वन, कि ये 1x1 जो है वो सेंड नहीं होती बल्कि ये आपकी साइमल्टेनियसली जो है वो सेंड हो जाती है फ्रॉम सेंडर टू द रिसीवर। ये जो है आपकी पैरेलल है, यानी बिल्कुल साथ साथ चलती हैं, जैसे आपके लाइन की 2 ट्रेन की पटरियां हैं ना, बिल्कुल साथ साथ चलेंगी एंड तक।
तो बिल्कुल आपकी वैसे ही आपकी पैरेलल ट्रांसमिशन है। ऑन द अदर हैंड द सेकंड कैटेगरी इन द डेटा ट्रांसमिशन मॉड इज द सीरियल ट्रांसमिशन। सीरियल ट्रांसमिशन के अंदर क्या करते हैं, वी हैव सेंड ओनली वन बिट दैट ट्रांसफर फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर या बिटवीन टू डिवाइसेस, वो हमारी वन बाय वन बिट जो है वो ट्रांसमिट होती है, इसको हम सीरियल ट्रांसमिशन कहते हैं। द सीरियल ट्रांसमिशन इज फर्दर कैटेगराइज इनटू टू सेक्शन, दैट वन इज द एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन, दैट इज वेरी स्लो ट्रांसमिशन, ये आपकी स्लो होती है, और दूसरी है सिंक्रोनस ट्रांसमिशन, ये आपकी फास्ट होती है। अब यहाँ पे हमसे जो क्वेश्चन किया गया वो ये है कि बिट्स आर ट्रांसमिटेड साइमल्टेनियसली, एक साथ जाती हैं, तो वो आपकी पैरेलल जो है वो ट्रांसमिशन है, तो ए ऑप्शन जो है आपका इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 16, विच ऑफ द फॉलोइंग इंक्रीज द स्पीड ऑफ थ्रूपुट। इसमें इलेक्ट्रिक पल्सिस हैं, इसमें थ्रूपुट है, इसमें पाइपलाइनिंग है, और ऑल ऑफ द अबव है। तो अब हमारे पास पाइपलाइनिंग का कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसके साथ आपको तीन कॉन्सेप्ट और पढ़ने पड़ेंगे। इसमें इलेक्ट्रिक पल्सिस का है, थ्रूपुट का है, और पाइपलाइन का हमें यह भी पता होना चाहिए। अब आपके पेपर में हो सकता है ये वाला एमसीक्यू ना आए, लेकिन आपके पेपर में ये भी हो सकता है कि इन में से आ जाए, तो इसलिए मैं हर एमसीक्यू के साथ उससे रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी हैं उसको जरूर एक्सप्लेन करता हूं। इसमें इलेक्ट्रिक पल्सिस हैं, इलेक्ट्रिक पल्सिस ट्रेवल थ्रू वायर नो फास्टर देन लाइट, ये आपकी जो है एक वायर के ऊपर ट्रेवल करती हैं, लेकिन लाइट से ज्यादा इनकी स्पीड नहीं होती। इसके बाद आपकी थ्रूपुट है, द अमाउंट ऑफ वर्क डन बाय अ मशीन इन अ गिवन टाइम, एक खास वक्त के अंदर आपका सीपीयू जो है, आपकी मशीन जो है वो एक टास्क को परफॉर्म करती है, दैट इज नोन एज द थ्रूपुट, वो आपकी थ्रूपुट है। अब पाइपलाइनिंग क्या है, इंक्रीज द स्पीड ऑफ थ्रूपुट इज डन बाय पाइपलाइनिंग। अगर आप अपने सीपीयू की स्पीड इंक्रीज करना चाहते हैं तो यू मस्ट इंक्रीज द स्पीड ऑफ थ्रूपुट, के वो जो टाइम है किसी भी काम को करने का आपको उसकी थ्रूपुट की स्पीड बढ़ानी चाहिए, और दैट विल इंक्रीज विद द हेल्प ऑफ द पाइपलाइनिंग, ये आपकी पाइपलाइनिंग से होगी। तो फी ऑप्शन जो है वो पाइपलाइनिंग है, और पाइपलाइनिंग ही हमारा इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 17, विच ऑफ द फॉलोइंग इज आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग आफ्टर परफॉर्मिंग द एंड ऑपरेशन। इसमें 100101 है, और लास्ट में आपके पास 0111001 है, और ऑप्शन में 0111000 है, बी ऑप्शन पे 100101 है, और सी ऑप्शन पे 0001000 है, और नन ऑफ दी अबव है। अब जब हम एंड ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो दोस्तों इसमें हम ये देखते हैं, जब दोनों एक होंगे तो फिर वन आएगा, वरना नहीं आएगा। अब देखिए हमारे पास पहली जो स्टेटमेंट है या बिट्स हैं वो ये हैं, और दूसरी ये हैं। अब देखिए यहाँ पे वन है तो वन जीरो आ गया, जीरो है तो जीरो आ गया, जीरो है तो जीरो। अब देखिए दोनों वन हो गए तो हमने जीरो वन लगा दिया, वरना बाकी सारे हमने जीरो लगाने हैं। तो अब हमारा जो जवाब है वो 0001000 है, तो वो सी ऑप्शन के ऊपर अवेलेबल है ये आंसर। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 18, फिल इन द ब्लैंक इज अ सेट ऑफ प्रोग्राम टू सॉल्व अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम। इसमें बॉटल नेक है, इसमें हैंड शेकिंग है, इसमें पाइपलाइनिंग है, और सॉफ्टवेयर है। ये हमें सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन लिखी हुई नजर आ रही है, सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ प्रोग्राम टू सॉल्व अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम, यही हमारी सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन है। और हमारे पास दो मेजर किस्म की सॉफ्टवेयर है, एक हमारे पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एंड एप्लीकेशन इज एनी प्रोग्राम आर ग्रुप ऑफ प्रोग्राम्स दैट इज डिजाइन फॉर द एंड यूजर, ये एंड यूजर के लिए बनाए जाते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इज ऑल्सो कॉल्ड द एंड यूजर प्रोग्राम, इनको एंड यूजर प्रोग्राम भी कहा जाता है। इसमें हमारे पास एमएस वर्ड है, एमएस एक्सेल है, एमएस पावर पॉइंट है। ऑन द अदर हैंड द सेकेंड कैटेगरी इन द सॉफ्टवेयर कैटेगरी इज द सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर आर दी दो सॉफ्टवेयर विच एक्चुअली रन ओवर हार्डवेयर। इसमें हमारे पास डॉस का डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें हमारे पास विंडोज एक्सपी का ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें हमारे पास विंडोज 7 का ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज 8 का ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूनिक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो बहुत सारे हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम अवेलेबल है। अब यहाँ पे हमें सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन दी गई है, तो सॉफ्टवेयर जो है वो डी ऑप्शन के ऊपर लिखा हुआ है, तो डी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 19, डी एम ए स्टैंड फॉर।
डायरेक्ट मॉनिटर एक्सेस है, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस है, डायरेक्ट मेमोरी एक्यूमुलेटर है और ऑल ऑफ दी अबव है। तो डीएमए जो है वो आपके पास डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस है और इसके साथ एक और भी एब्रीवेशन लिखा हुआ है जिसको हम यूएसबी कहते हैं, तो वो हमारे पास यूनिवर्सल सीरियल बस है। तो हमारा जो डीएमए है वो हमारा डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस है। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 20। 20 जो है फिर आपकी वही टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड है। विच ऑफ द फॉलोइंग कॉन्सेप्ट टेल्स द यूजर द अवेलेबल मेमोरी इज लेस देन द रिक्वायर्ड मेमोरी, कि आपकी जो है वो लेस है आपकी रिक्वायर्ड से, तो वो आपका पेजिंग है। तो बी ऑप्शन जो है वो आपका इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी, नेक्स्ट शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि मेरा एक चैनल है टीचर्स ऑनलाइन, जिसके ऊपर आपके ये मुश्किल जो सब्जेक्ट्स हैं उनके मैंने लेक्चर्स रिकॉर्ड करके रखे हैं, और उसमें ये आपका CS 101 इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग का सब्जेक्ट भी शामिल है। अगर आपको इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग का सब्जेक्ट पढ़ते हुए कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप टीचर्स ऑनलाइन को ज़रूर विजिट करें, और ना सिर्फ विजिट करें बल्कि उसको सब्सक्राइब भी करें, और उसके ऊपर जो इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग के लेक्चर्स अवेलेबल हैं आप उनसे भी ज़रूर फ़ायदा उठाएं। आगे 21 के ऊपर है, विच टाइप ऑफ लर्निंग इन विच वी हैव लर्न द टॉपिक फर्स्ट देन मूव द फर्दर लर्निंग, इसमें डेप्थ फर्स्ट लर्निंग है, इसमें ब्रीथ फर्स्ट लर्निंग है, इसमें बोथ ए एंड बी है और नन ऑफ द अबव है। अब इसका जो जवाब है वो बी ऑप्शन है, कि पहले हम टॉपिक को पढ़ते हैं और फिर उसके बारे में सीखते हैं, फिर अगला टॉपिक पढ़ते हैं फिर उसके बारे में सीखते हैं। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 है, व्हाट वाज द नेम ऑफ फर्स्ट कंप्यूटर इन इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन, कि इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन के अंदर हमारा कौन सा पहला कंप्यूटर है। इसमें एनिक कंप्यूटर है, हार्डवुड मार्क वन है, अबेकस है और नन ऑफ द अबव है। तो इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन के अंदर हमारा जो पहला कंप्यूटर है वो हार्डवर्ड मार्क वन है। तो हार्डवर्ड मार्क वन जो है वो बी ऑप्शन के ऊपर है। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 23 है, व्हाट इज द करेक्ट एब्रीवेशन ऑफ AFCIIS की, एफकी की क्या एब्रीवेशन है। तो एफकी एब्रीवेट फ्रॉम द अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज इज द करेक्टर इनकोडिंग स्टैंडर्ड फॉर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन। एफकी कोड रिप्रेजेंट टेक्स्ट इन द कंप्यूटर टेलीकम्युनिकेशन एंड डिवाइसेस। अब इसमें ऑप्शन जो है वो अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंटरनेशनल इंटरचेंज है, इसमें अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज है, इसमें अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज है और नन ऑफ दी अबव है। तो इसके अंदर हमारी जो बी ऑप्शन है अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज, ये हमारे इस सवाल 23 का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 24 के ऊपर, 1 TB कंसिस्ट ऑफ फिल इन दी ब्लैंक 1024 GB 1024 MB 1024 KB 1024 bytes। ये फिर हमारा स्टोरेज कैपेसिटीज के हवाले से क्वेश्चन है। इसके अंदर 1 TB कंसिस्ट ऑफ जो है वो हमारे पास जो है 1024 GB अगर हम मिलाते हैं तो फिर हमारे पास 1 TB बनता है, यानी 1 TB बनता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो 1024 GB की है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 25 के ऊपर, ये फिर आपका डेटा कंप्रेशन टेक्निक्स के हवाले से है। फिल इन द ब्लैंक इज द डेटा कंप्रेशन टेक्निक इन विच नो डेटा इज लॉस्ट और नो इन्फॉर्मेशन इज लॉस्ट, कि आपका कोई भी डेटा जो है वो लॉस्ट नहीं होता और ना ही आपकी कोई इंफॉर्मेशन लॉस्ट होती है। दैट टेक्निक इज नोन एज लॉस, लॉसलेस, लॉसी एंड नन ऑफ द अबव। तो हमारे पास लॉसलेस एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर ना तो हमारी कोई इंफॉर्मेशन डिलीट होती है ना ही हमारा कोई डेटा डिलीट होता है। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब बनेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 है, CIFC stand for what? Fill in the blank. Cyclic instruction set computer है, central instruction set computer है, complex instruction set computer है और all of the above है। तो दोस्तों इसमें हमने कंप्यूटर के दो आर्किटेक्चर पढ़े थे, एक इसमें RISC है, reduction instruction set computer है, इसके बाद CIFC है, कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। तो ये हमारा जो है सी ऑप्शन के ऊपर जवाब अवेलेबल है, कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 है, अ सिंगल पिक्सेल कैन अक्वायर अप्रोक्सीमेटली फिल इन द ब्लैक कलर स्कीम। इसमें 1 मिलियन है, इसमें 2 मिलियन है, इसमें 10 मिलियन है, इसमें हमारे पास 16 मिलियन है। तो यहाँ पे हमारे पास जो है ऑफनली इन इंटेंसिटी ऑफ ईच कलर इज रिप्रेजेंटेड विद द बाइट रिजल्टिंग 256 मल्टीप्लाई बाय 256 मल्टीप्लाई बाय 256, यानी हमारे पास एक कलर के इतने कॉम्बिनेशन होते हैं 256। तो अगर हम इन तीनों को आपस में जरब देते हैं, क्योंकि आरजीबी हमारे पास तीन कलर हैं, रेड ग्रीन ब्लू, तो हर जो कलर है उसको अगर हम पॉसिबिलिटीज देखें तो वो 256 है। अब अगर हम इन 256 को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास ऑलमोस्ट 16 मिलियन प्लस यूनिक कलर कॉम्बिनेशंस बन जाएंगे। तो 16 मिलियन जो है वो इसके अंदर हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 है, व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ दिस एक्सप्रेशन आफ्टर परफॉर्मिंग द डिवीजन मल्टीप्लीकेशन। यहाँ पे डिवीजन आना था, अरिथमेटिक ऑपरेटर, अगर हम डिवीजन अरिथमेटिक ऑपरेटर परफॉर्म करते हैं। इसमें ए ऑप्शन है 1, 2, 3 और 4। अब नॉर्मली तो हमें यही लग रहा है कि जब हम 12 को 4 के साथ तकसीम करेंगे तो हमारे पास 3 जवाब आएगा, लेकिन हम इसको थोड़ा सा देख भी लेते हैं कि ये हम जो डिवीजन अरिथमेटिक है, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन लिखा हुआ है, गलती से लिखा गया, तो यहाँ पे डिवीजन आना है, तो आप डिवीजन इसको देखिएगा। तो यहाँ पे 12 तकसीम 4 हमने करना है, तो इसके अंदर हम लोगों ने एक तरीकेकार पढ़ा है कि हम 12 में से 4 को उस वक्त तक माइनस करते चले जाएंगे जब तक हमारे पास जो है वो जवाब 0 नहीं आ जाता। तो हम 12 में से 4 को निकालेंगे तो हमारे पास 8 जवाब आएगा, 8 में से 4 को निकालेंगे तो फिर 4 आएगा, 4 में से 4 को निकालेंगे तो 0 आएगा। अब देखिए हमारा 0 आ गया, अब हम नंबर ऑफ आइट्रेशन कैलकुलेट करेंगे कि कितनी बार हमने 4 को जो है वो माइनस किया है एक नंबर से। तो वो हमने देखे 8, हमने 12 में से 4 को माइनस किया तो ये पहली आइट्रेशन हो गई, उसके बाद 8 में से 4 किया तो ये दूसरी हो गई, इसके बाद 4 में से 4 को किया तो ये तीसरी हो गई। अब जितनी भी हमारे पास नंबर ऑफ आइट्रेशन आएंगी तो वो हमारा जो है जवाब होगा, इसके अंदर 3 जो है वो हमारा जवाब है, तो सी ऑप्शन के ऊपर 3 अवेलेबल है, तो 3 जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद 29 क्वेश्चन है, देयर आर फिल इन द ब्लैंक मेजर टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर, कि हमारे पास कितनी किस्म के सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, इसमें 1 है, 2 है, 3 है और नन ऑफ दी अबव है। तो यहाँ पे हमसे 2 किस्म के हमारे पास सॉफ्टवेयर मेजर अवेलेबल हैं, एक इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एक आपका इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि इन ये जो मैंने एमसीक्यूज निकाले हैं, ये आपका जो नया सिलेबस है उसको देख के, वो लेक्चर सुन के उसमें से मैंने बनाए हैं। और अगर आप इन सारी चीज़ों के बारे में सीखना चाहते हैं तो 24/7 टीचर्स ऑनलाइन के ऊपर ज़रूर जाएं। आप यूट्यूब के अंदर टीचर्स ऑनलाइन लिखेंगे तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, और इस चैनल का जो URL है मेरी डिस्क्रिप्शन के एंड पर भी, जहां मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है वहां पे भी दिया हुआ है, तो वहां से भी आप बड़ी आसानी के साथ टीचर्स ऑनलाइन पे जाके वहां पे जो आपके इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग के लेक्चर्स अवेलेबल हैं आप उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 है जी, फिल इन द ब्लैंक इज अ क्लाइंट प्रोग्राम दैट यूजेस HTTP टू मेक द रिक्वेस्ट टू वेब सर्वर थ्रू आउट द इंटरनेट ऑन बिहाफ ऑफ द यूजर। इसमें वेब एप्लीकेशन है, वेब ब्राउजर है, इंटरनेट एप्लीकेशन है और HTML है। अब जो हमारी HTTP जितनी भी रिक्वेस्ट है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल की, वो वेब ब्राउजर के थ्रू जो है एंटरटेन की जाती है। ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारी HTTP रिक्वेस्ट को चलाता है। तो इसमें हमारे पास गूगल क्रोम का वेब ब्राउजर अवेलेबल है, इसमें हमारे पास इंटरनेट एक्सप्लोरर का आप ब्राउजर यूज़ करते होंगे, या आप क्रोम का यूज़ करते होंगे, या आप मोज़िला फायरफॉक्स यूज़ करते होंगे, तो ये डिफरेंट वेब ब्राउजर आपके पास अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे हमारा जो जवाब है वो वेब ब्राउजर है, कि वेब ब्राउजर एक ऐसा प्रोग्राम है जो हमारी HTTP रिक्वेस्ट को जो है परफॉर्म करता है। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, द अमाउंट ऑफ वर्क डन बाय अ मशीन इन अ गिवन टाइम पीरियड इज नोन एज फिल इन द ब्लैंक। इसमें इलेक्ट्रिक पल्सेस है, थ्रूपुट है, पाइपलाइनिंग है और ऑल ऑफ द अबव है। हम इनके बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं, ये पाइपलाइनिंग से रिलेटेड हमारे कुछ कॉन्सेप्ट थे कंप्यूटिंग से रिलेटेड। इसमें हमारे पास जो है द अमाउंट ऑफ वर्क डन बाय अ मशीन दैट इज नोन एज द थ्रूपुट। तो थ्रूपुट की जो स्पीड है वो हम पाइपलाइन से इंक्रीज करते थे, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। तो थ्रूपुट जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल
ठीक जवाब है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जी 32 के ऊपर, यूएसबी स्टैंड फॉर यूनिवर्सल सीरियल बस है, यूनिवर्सल सिंक्रोनस बस है, यूनिक सीरियल बस है और ऑल ऑफ द अबव है। ये राइट साइड पे जो आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है वो दो एब्रीवेशन नजर आ रहे हैं, डीएमए डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस और यूएफबी यूनिवर्सल सीरियल बस, ये हम पहले भी देख चुके हैं। तो इसमें जो यूनिवर्सल सीरियल बस है वो आपको फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर अवेलेबल है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपके इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 33 के ऊपर, व्हेन टू डिवाइसेस आर नॉट वर्किंग इन द सेम स्पीड दिस कॉन्सेप्ट इज नोन एज फिल इन द ब्लैंक। बॉटलनेक है, इसमें हैंडशेकिंग है, बोथ ए एंड बी है और नन ऑफ दी अबव है। तो अब हमारे पास कुछ कॉन्सेप्ट है, एक बॉटलनेक का है, एक हैंडशेकिंग का है। इफ द सीपीयू एंड कंट्रोलर एक्सेस द सेम टाइप ऑफ मेमोरी बट टू परफॉर्म द ऑपरेशन दिस विल एरर अकर, कि अगर हमारा सीपीयू और हमारा कंट्रोलर एक ही टास्क को जो है वो परफॉर्म करने की कोशिश करता है या एक ही मेमोरी को एक्सेस करने की कोशिश करता है तो हमारे सीपीयू के अंदर एरर आ जाएगा। तो दिस प्रॉब्लम इज नोन एज द बॉटलनेक प्रॉब्लम। अब इस बॉटलनेक प्रॉब्लम को हल करने के लिए हम हैंडशेकिंग का स्ट्रेटजी यूज करते हैं। वी आर सेंड द डेटा टू द प्रिंटर एंड सेंड द प्रिंटर इज नॉट प्रिंटिंग द सेम विद द सेम स्पीड। हम जो है 10 पेज प्रिंटर को भेजते हैं कि इसे प्रिंट कर दो, अब प्रिंटर जो है वो उस स्पीड के साथ प्रिंट नहीं करता, तो हम फिर क्या करते हैं, देन वी हैव यूज द हैंड शेकिंग स्ट्रेटजी। इसमें हम हैंड शेकिंग स्ट्रेटजी यूज करते हैं और सीपीयू जो है वो हमें बताता है कि अनटिल द प्रिंटर इज नॉट फ्री, अभी आपका प्रिंटर फ्री नहीं है तो आप जो है प्रिंट और मजीद ना भेजें। तो ये हैंड शेकिंग है, तो यही हमारा जो है वो स्पीड सेम के साथ वर्किंग नहीं करता, तो उस सूरत में हम हैंड शेकिंग स्ट्रेटजी जो है वो यूज करते हैं। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद दोस्तों 34 है, विच ऑफ द फॉलोइंग आर एम्बेडेड सिस्टम। इसमें मेडिकल डिवाइसेज हैं, इसमें होम अप्लायंसेज हैं, इसमें आपके सेल फोन हैं, ऑल ऑफ द अबव है। तो आपके पास जो एम्बेडेड सिस्टम है ये ऐसे सिस्टम होते हैं जो बेसिकली ऑपरेट तो कर रहे होते हैं लेकिन हमें नजर नहीं आते। जैसे हम पेट्रोल पंप पे पेट्रोल डलवाने गए हैं और उसने एक बटन प्रेस किया है 100 का और प्रेस करने के बाद हमारे पास 100 का पेट्रोल आएगा और उसके बाद वो मशीन टक करके बंद हो जाएगी। अब उसके पीछे क्या है, उसके पीछे भी एक कंप्यूटर सिस्टम अटैच है जो उसको बताता है कि आपने ये जो इंस्ट्रक्शन आई है 100 की इतना ही पेट्रोल फिल करना है। तो ये आपके जो ऐसे सिस्टम होते हैं इसको हम एम्बेडेड सिस्टम कहते हैं। जैसे आपके पास घर के अंदर ओवन मौजूद है या वॉशिंग मशीन मौजूद है, आप उसको घुमा के एक चक्कर देते हैं, जब उसका पूरा सर्कल जो है वो पूरा हो जाता है तो वो आपकी मशीन या ओवन जो है वो ऑफ हो जाता है। तो इसके पीछे भी एक सिस्टम काम कर रहा है, एक कंप्यूटर सिस्टम काम कर रहा है जो उस चक्कर को पूरा होने के बाद वो उस डिवाइस को बंद कर देता है। तो ये सारे जो है आपके एम्बेडेड सिस्टम की एग्जाम्पल है। इसमें एम्बेडेड सिस्टम में हमारे पास मेडिकल डिवाइसेज आ जाती है, होम अप्लायंसेज आ जाती है और सेल फोन वगैरह आ जाते हैं। तो एम्बेडेड सिस्टम के अंदर ये सारी चीजें आते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 35 है, इसमें आपके पास विच ऑफ द फॉलोइंग इंक्लूड इन द ऑपरेटिंग सिस्टम एवोल्यूशन। इसमें टाइम शेयरिंग है, इसमें मल्टीटास्किंग है, इसमें आपका बोथ ए एंड बी है और इसके बाद आपका नन ऑफ द अबव है। अब जो हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम एवोल्यूशन है इसके अंदर हमारी जो है वो टाइम शेयरिंग भी आ जाती है और मल्टीटास्किंग भी आ जाती है। तो बोथ ए एंड बी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 36 है, 36 के ऊपर फिल इन द ब्लैंक ब्रेकिंग द टास्क इनटू द नंबर ऑफ सब टास्क। इसमें स्केलिंग है, लोड बैलेंसिंग है और बोथ ए एंड बी ऑप्शन है और नन ऑफ द अबव है। अब जो है इसके लिए भी हमें कुछ टर्मिनोलॉजी देखनी पड़ेंगी, कुछ कॉन्सेप्ट देखने पड़ेंगे। पहला जो है वो स्केलिंग का, स्केलिंग क्या होती है, ब्रेकिंग द टास्क इनटू द नंबर ऑफ सब टास्क, कि हम अपने एक बड़े टास्क को जो है छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम कर देते हैं तो इसको हम स्केलिंग कहते हैं। तो स्केलिंग जो है, उसके बाद हमारे पास लोड बैलेंसिंग का एक कॉन्सेप्ट है, डायनामिकली एलोकेट द टास्क टू डिफरेंट प्रोसेसेस, कि हम जो है डिफरेंट टास्क को जो है डिफरेंट प्रोसेसेस को देते हैं। इट आल्सो टेल्स विच मेमोरी इज फ्री एंड विच इज बिजी, और ये हमें ये भी बताता है कि कौन सी मेमोरी जो है वो फ्री है, कौन सी मेमोरी जो है वो फ्री नहीं है। तो ये हमारा लोड बैलेंसिंग का कॉन्सेप्ट है। अब हमारा जो क्वेश्चन है वो ये था कि ब्रेकिंग टास्क इनटू द नंबर ऑफ सब टास्क, कि हम अपने एक बड़े टास्क को छोटे टास्क के अंदर तकसीम करते हैं तो इसको हम जो है वो स्केलिंग कहते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है स्केलिंग वाला वो हमारा इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है।
नेक्स्ट है जी 37 के ऊपर, ये फिर वही हमारा कंपोनेंट है ऑपरेटिंग सिस्टम के, इसमें हमने पहले भी पढ़ा है यूजर इंटरफेसेस और कर्नल होते हैं। क्वेश्चन को देख लेते हैं, व्हेन यूजर कम्युनिकेट और वांट टू कम्युनिकेट विच कंपोनेंट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम इज यूज्ड, कि यूजर जो है वो कम्युनिकेट कर रहा है या कम्युनिकेट करना चाहता है तो इसके लिए वो कौन सा कंपोनेंट यूज करेगा। इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसमें यूजर इंटरफेसेस हैं, इसमें कर्नल है और ऑल ऑफ द अबव है। तो व्हेन यूजर आर कम्युनिकेट और वांट टू कम्युनिकेट विद द सीपीयू इन दिस सिचुएशन द यूजर विल यूज द यूजर इंटरफेसिस, वो यूजर इंटरफेसिस का इस्तेमाल करेगा। तो बी ऑप्शन जो है वो हमारा इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। यहाँ पे कर्नल लिखा हुआ है तो कर्नल जो है वो इसका नहीं है बल्कि यूजर इंटरफेसिस है, तो कर्नल जो है वो गलती से लग गया, तो यूजर इंटरफेसिस जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 38 है, करंटली द ब्लू रे डीवीडी कैन स्टोर मोर देन फिल इन द ब्लैंक ऑफ डेटा 10 GB, 100 GB, 50 GB और 150 GB। अब इसमें हमारे पास स्टोरेज दी हुई है, ऑप्टिकल डिस्क विल कीप ऑन गेटिंग बेटर, करंटली द ब्लू रे डीवीडी कैन स्टोर मोर देन 50 GB। ऑप्टिकल जो हमारी डिस्क है वो 700 MB तक हमारा डेटा स्टोर करती थी, लेकिन उसके बाद टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है और हमारे पास ब्लू रे टेक्नोलॉजी आ गई है, उसकी डीवीडीज आ गई हैं, तो ये जो है आपका मोर देन 50 GB जो डेटा है उसको स्टोर करने की कैपेसिटी है इनकी। तो हमारे पास जो 50 GB है वो सी ऑप्शन के ऊपर अवेलेबल है, तो 50 GB जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 39 है, ये फिर वही कर्नल और यूजर इंटरफेस से रिलेटेड है, यानी कंपोनेंट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड है। कर्नल मैनेज विच ऑफ द फॉलोइंग, फाइल मैनेजमेंट है, मेमोरी मैनेजमेंट है, प्रोसेस मैनेजमेंट है और ऑल ऑफ दी अबव है। तो कर्नल जो है वो इन सारी चीजों को मैनेज करता है, फाइल मैनेजमेंट का काम भी करता है, मेमोरी मैनेजमेंट का काम भी करता है और प्रोसेस मैनेजमेंट का काम भी करता है, तो इसलिए ऑल ऑफ दी अबव जो है वो हमारा इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 40 है, विच टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन इज नॉट सर्च ऑन एनी सर्च इंजन, इसमें बम्ब मेकिंग है, वाइपन मेकिंग है, सुसाइड अटेम्प्ट है और ऑल ऑफ दी अबव ऑप्शन है। तो दोस्तों हम जो है इंटरनेट के ऊपर जब हम सर्च इंजन यूज कर रहे होते हैं, चाहे वो गूगल का कर रहे हो, चाहे कोई भी यूट्यूब का कर रहे हो, तो आपने कभी भी ये इंफॉर्मेशन वहां पे सर्च नहीं करनी है। इसमें गूगल बिजनेस है कि गूगल का कितना बिजनेस है, कितने मार्केट शेयर हैं, कितनी सारी चीजें हैं, ये कभी आपने सर्च नहीं करना। उसके बाद बम मेकिंग है कि बम जो है वो किस तरह बनाए जाते हैं। इसके बाद वाइपन मेकिंग है कि आपके जो है वाइपन, यानी के जो वाइपन है इसमें पिस्टल है, इसमें मशीन गन्स हैं, इसमें बॉम्ब वगैरह भी आ जाते हैं, तो ये आपके कैसे बनाए जाते हैं। उसके बाद सुसाइड अटेम्प्ट है कि मर्डर कैसे किए जाते हैं, सुसाइड कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़। इसमें पॉइजन है, जहर के हवाले से, ड्रग्स हैं, मंशियात के हवाले से, इसमें मर्डर है, तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप किसी भी सर्च इंजन के ऊपर सर्च नहीं कीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आती हैं, ये सारी वो इन्फॉर्मेशन है जो हमें गूगल के ऊपर सर्च नहीं करनी चाहिए। तो ऑल ऑफ दी गिवन ऑप्शन जो है वो हमारा इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब होगा। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि मेरे 3 यूट्यूब चैनल हैं, जिसमें पहला जो यूट्यूब चैनल है वो VSFS के नाम से है, यानी वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज। दोस्तों इस चैनल के ऊपर आप लोगों की जितनी भी असाइनमेंट्स आती हैं, जितने भी आप लोगों के GDBs आते हैं, जितने भी आप लोगों के क्विज वगैरह आते हैं, उन सब के जो सोल्यूशन हैं वो वहाँ पे मैं ना सिर्फ आपको समझाता हूँ बल्कि गाइड करता हूँ। तो आप अगर VU के स्टूडेंट हैं तो आप इन 3 चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज के ऊपर मैं आप लोगों को असाइनमेंट्स में गाइड करता हूँ, आपके GDBs के अंदर गाइड करता हूँ, आपकी क्विजेज के अंदर गाइड करता हूँ। सेकेंड जो मेरा यूट्यूब चैनल है वो है टीचर्स ऑनलाइन। टीचर्स ऑनलाइन के ऊपर मैंने आपके मुश्किल सब्जेक्ट्स को लिया है, उसमें ऑलमोस्ट मैंने कोई 15 के करीब आप लोगों के सब्जेक्ट लिए हैं और उसमें मैंने अपने रिकॉर्ड करके लेक्चर वहां पे रखे हैं। तो आप टीचर्स ऑनलाइन पे भी ज़रूर जाएं और वहां से जो है वहां पे जो लेक्चर अवेलेबल हैं उसमें आपका ये इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग का सब्जेक्ट भी है, तो वहां पे जो लेक्चर अवेलेबल हैं आप उनसे ज़रूर फ़ायदा उठाएं। इसके बाद तीसरा जो मेरा यूट्यूब चैनल है वो ये जो आप देख रहे हैं की टू सक्सेस है।
की टू सक्सेस के ऊपर जो है मैं आप लोगों को एग्जाम की तैयारी के हवाले से, आपके मिड टर्म की तैयारी के हवाले से, आपके ग्रैंड क्विज की तैयारी के हवाले से, आपके फाइनल टर्म के हवाले से, आपके फाइनल टर्म के ग्रैंड क्विज के हवाले से तैयारी करवाता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप वर्चुअल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, बल्कि किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, और आपके कंप्यूटिंग से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं, आपके फाइनेंस से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं, आपके इंग्लिश पे रिलेटेड सब्जेक्ट हैं, आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं, तो आप टीचर ऑनलाइन पर जाके ज़रूर देखें और इन तीनों चैनल्स को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगला क्वेश्चन है जी हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 41। फिल इन द ब्लैंक इफ द डेटा कंप्रेशन मेथड इन विच वी हैव यूज द 900 वंस एंड 300 जीरोस, कि हम जो है उसके अंदर 900 वंस का इस्तेमाल करते हैं और 300 जीरोस का इस्तेमाल करते हैं। इसमें ह्यूमन हफमैन इनकोडिंग है, रिलेटिव इनकोडिंग है, डिक्शनरी इनकोडिंग है और रन लेंथ इनकोडिंग है। तो इसके लिए हम लोग जो है रन लेंथ इनकोडिंग का इस्तेमाल करते हैं। तो डी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 42 के ऊपर, एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन इज स्लो, फास्ट, कॉस्टली एंड नन ऑफ द गिवन ऑप्शन। तो हमने जो है ट्रांसमिशन मोड हमने दो पढ़े थे, एक पैरेलल ट्रांसमिशन मोड पढ़ा था, एक सीरियल ट्रांसमिशन मोड पढ़ा था। इसमें जो है जो सीरियल ट्रांसमिशन है इसको फर्दर कैटेगराइज किया गया था इंटू टू कैटेगरीज, एसिंक्रोनस जो कि स्लो है और सिंक्रोनस जो कि फास्ट है। अब यहाँ पे एसिंक्रोनस के हवाले से पूछा जा रहा है, तो एसिंक्रोनस जो है वो स्लो ट्रांसमिशन मोड है, तो फर्स्ट वाली जो ऑप्शन है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 43 के ऊपर, विच ऑफ द फॉलोइंग आइटम कम्युनिकेट विद द कंट्रोलर एंड आल्सो परफॉर्म स्पेसिफिक टास्क इन कंप्यूटर। इसमें कर्नल है, इसमें पेजिंग है, इसमें डिवाइस ड्राइवर है और फाइल मैनेजर है। तो हमारे पास जो है जो कम्युनिकेशन के लिए स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करने के लिए यूज किए जाते हैं वो डिवाइस ड्राइवर यूज किए जाते हैं। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 44 के ऊपर, व्हेन सीपीयू एंड कंट्रोलर एक्सेस द सेम मेमोरी टू परफॉर्म द ऑपरेशन विच टाइप ऑफ एरर अकर। कि सीपीयू और कंट्रोलर एक ही टास्क को परफॉर्म करना चाह रहा है तो कौन सी एरर अकर होगी। इसमें बॉटलनेक है, इसमें हैंडशेकिंग है, बोथ ए एंड बी ऑप्शन है और नन ऑफ दी अबव है। तो हम इस बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं कि बॉटलनेक एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसके अंदर सीपीयू और जो हमारा कंट्रोलर है अगर वो सेम टास्क परफॉर्म करने की कोशिश करेगा तो एक एरर आएगा और उस एरर को हम बॉटलनेक कहते हैं। तो ए ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 45 है, यूआरएल स्टैंड फॉर, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर है, यूनिक रिसोर्स लोकेटर है, यूनिक रिसोर्स लोकेशन है। तो इसमें यूआरएल जो है वो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है। तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर जो है वो फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर अवेलेबल है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि ये अभी जो है आपका जो न्यू कोर्स आया है उसमें टॉपिक नंबर 1 से लेकर और टॉपिक नंबर 50 तक, ऑलमोस्ट 50 तक मैंने ये एमसीक्यूज बनाए हैं पार्ट 1 के अंदर। और मैं कोशिश करूंगा कि आपके ग्रैंड क्विज या मिड टर्म के आने से पहले मैं पार्ट 2 भी इसका पब्लिश करूं, तो उसमें आपके जो होंगे वो 51 से लेकर 100 तक होंगे जो आपके मिड टर्म का या ग्रैंड क्विज का पोर्शन को कवर करेंगे पार्ट 2 के अंदर। ये जो पार्ट 1 है इसके अंदर आपका टॉपिक नंबर 1 से लेकर और टॉपिक नंबर 50 तक जो आपका न्यू सिलेबस आया, न्यू कोर्स आया, उस हवाले से मैंने एमसीक्यूज तैयार किए हैं। तो आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप जो है इसको टॉपिक नंबर 1 से लेकर और टॉपिक नंबर 50 तक ही कंसीडर कीजिएगा। पार्ट 2 के अंदर मैं इंशाल्लाह, बल्कि आपके ग्रैंड क्विज से पहले ही इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि उसको पब्लिश कर दूं। तो उस पार्ट 2 के अंदर जो है वो फिर मैंने आपका मिड टर्म तक कवर करेगी वीडियो, यानी टॉपिक नंबर 51 से लेकर और 100 तक जो है पार्ट 2 के अंदर इंक्लूड करने की कोशिश करूंगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 46 है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग After performing the XOR operator 1001001 0111 0000। अब इसके जो जवाब है 1110001 और 1001001 0001 और 0000 और none of the above है।
हमने एक्स आर ऑपरेशन परफॉर्म करना है, और एक्स आर ऑपरेशन परफॉर्म जब हम करते हैं इसमें देखते हैं जब दोनों वन होंगे फिर जीरो, वरना वन आएगा, इसके ऊपर एंड ऑपरेटर लिखा हुआ है, यहाँ पे एक्स आर ऑपरेटर लिखना था, तो जब दोनों आपके वन आएंगे तो फिर वन होगा वरना जीरो होगा वरना वन होगा। तो हम दोनों जो है वो एक्सप्रेशन यहाँ पे बिट्स लिख लेते हैं, पहली बिट्स लिखी फिर दूसरी लिखी। अब यहाँ पे देखें, हमने देखना है कि जब दोनों वन होंगे तो फिर जीरो होगा, तो दोनों वन जो है यहाँ पे है आ रही है, तो यहाँ पे देखें हमने जीरो लगाना है, और बाकी सारे जो है ये देखें वन जीरो है तो वन, जीरो जीरो है तो जीरो, जीरो जीरो है तो जीरो, वन वन है तो जीरो, जीरो वन है तो वन, जीरो वन है तो वन, वन वन है तो वन, यानी जब दोनों वन होंगे तो फिर आपका जीरो वरना वन आ जाएगा। तो ये जो जवाब है ये आपका ए ऑप्शन के ऊपर मौजूद है, तो ए ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47 है, फिल इन द ब्लैंक टास्क ब्रेकिंग टास्क इनटू द नंबर ऑफ सब टास्क। ये हम पहले भी देख चुके हैं, आई थिंक ये एमसीक्यू जो है आपके पास रिपीट हो गया है। तो स्केलिंग जो है, बल्कि यहाँ पे लोड बैलेंसिंग लिखा हुआ है, तो स्केलिंग जो है वो हमारे पास एक ऐसा मेथड है जिसके जरिए जो है हम अपने एक बड़े टास्क को छोटे हिस्सों में तकसीम करते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन पे लगा हुआ है, लेकिन ए ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब होगा। नेक्स्ट है जी 48 के ऊपर, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ कंपोनेंट दैट एन ऑपरेटिंग सिस्टम हैव, कि आपके कितने कंपोनेंट हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के। इसमें 4 है, 3 है, 2 है और 1 है। ऑपरेटिंग सिस्टम के हमने दो ही कंपोनेंट पढ़े हैं, एक इसमें यूजर इंटरफेसिस पढ़ा है और दूसरा हमने इसमें कर्नल पढ़ा है। तो सी ऑप्शन जो है 2 वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। नेक्स्ट है जी 49 के ऊपर, फिल इन द ब्लैंक इज अ सॉफ्टवेयर डिजाइन टू हेल्प एनालाइज कॉन्फिगर ऑप्टिमाइज और मेंटेन द कंप्यूटर। इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसमें आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं, इसमें आपके बोथ ए एंड बी हैं, और इसमें यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हैं। हमने सॉफ्टवेयर की दो अकसाम पढ़ी, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है दैट कैन बी फर्दर कैटेगराइज इनटू मेनी कैटेगरीज, उसमें आपके पास एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर भी है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर इज द सॉफ्टवेयर टू डिजाइन टू हेल्प टू एनालाइज टू कॉन्फिगर टू ऑप्टिमाइज और टू मेंटेन द कंप्यूटर सिस्टम। ये यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो है ये सारी चीजें परफॉर्म करता है, तो डी ऑप्शन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है जी क्वेश्चन नंबर 50, ये फिर हमारी डेटा ट्रांसमिशन के हवाले से। फिल इन द ब्लैंक ट्रांसमिशन ओनली वन बिट इफ ट्रांसमिटेड बिटवीन टू डिवाइसेस या सेंडर टू रिसीवर, वो पैरेलल ट्रांसमिशन है, सीरियल ट्रांसमिशन है, एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन है या सिंक्रोनस ट्रांसमिशन है। तो दोस्तों सीरियल ट्रांसमिशन के अंदर हम एक एक बिट करके सेंड करते हैं, तो सीरियल ट्रांसमिशन जो है वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, तो बी ऑप्शन जो है वो इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है। आखिर में मैं दोस्तों आप लोगों को फिर कहूंगा कि आप मेरे तीनों चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज, टीचर्स ऑनलाइन और की टू सक्सेस, इन तीनों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इन पे जो मटेरियल अवेलेबल है इंशाल्लाह उससे आपको सीखने का मौका मिलेगा, जिस तरह मैं आप लोगों के लिए एफर्ट करके ऐसी वीडियोस बना रहा हूँ। तो आप भी एफर्ट करके इनको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और कमेंट करके आप फीडबैक ज़रूर दिया करें। जब आप लोग फीडबैक देते हैं, अगर मेरी कोई गलती होती है तो मैं उसे कोशिश करता हूँ कि मैं उसे ठीक कर लूँ। दोस्तों मिलते हैं अगली किसी वीडियो के साथ, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।